Good morning, kids. Okay, so how many vowels we have completed? We have completed A, E, I. हमने A, E, I इन 3 vowels के word families हमने पढ़े भी और अपने बुक में वर्क भी किया. अब A, E, I के बाद कौन सा vowel आएगा? Can you guess? A, E, I, O, U. A, E, I, O. Yes. अब I के बाद हम आज स्टार्ट करेंगे O vowel के word families. Okay. So these 4 word families we will study. और आज हम odd और og ये 2 word families हम आज पढ़ते हैं. Okay. So let's start. फर्स्ट वॉवल है, फर्स्ट जो आपका वर्ड फैमिली है वो है ऑड. कौन सा वर्ड फैमिली है? ऑड. अब आप बोलो ऑड. यस, जब आप ऑड बोलते हो तो कौन से 2 साउंड आ रहे हैं लेटर के? ऑड. एक आ रहा है ओ और आ रहा है ड. जब हम दोनों को मिलाएंगे तो बनेगा ऑड. ऑड, ऑड. ठीक है. तो ऑड जो है ओ और डी के साउंड को मिला के हमारा ये ऑड वर्ड फैमिली बना है. ठीक है. अब हम इसको ब्लेंड करके देखें डिफरेंट लेटर्स से न्यू वर्ड्स बना के. चलो, तो फर्स्ट हमारा लेटर है आर. आर का क्या साउंड होता है? र. सो र. ऑड, र. ऑड, रॉड. ठीक है. नेक्स्ट हमारा लेटर है एन. एन का क्या साउंड होता है? न. सो न. ऑड, नॉड. नॉड क्या होता है? नॉड मतलब सिर हिलाना. ऐसे जब मैम आपसे पूछती है आपने होमवर्क किया तो आप ऐसे बोलते हो ना, यस मैम, तो इसको हम नॉड बोलते हैं. ठीक है. Next letter is G. What is the sound of G? G. So G. Odd, God. Okay. God मतलब भगवान. चलो, अब हमने किया odd word family. Next हम करते हैं og की word family. अब जब आप og बोलते हो, og, कौन से 2 साउंड आ रहे हैं? ओ, ग. जब हम दोनों साउंड को मिला के बोलेंगे तो बनेगा ऑग. ऑग, ऑग. ठीक है. तो ये ऑग जो है हमारा ओ के साउंड और जी के साउंड को मिला के ऑग बना है. ठीक है. चलो, अब हम इसको भी डिफरेंट लेटर से ब्लेंड करके देखते हैं. तो फर्स्ट लेटर है आपका जे. What is the sound of J? J. So J, og, J, og, jog. Okay. Then next letter is D. The sound of D is D. So D, og, dog. Okay. Then last F. The sound of F is so og, og, fog. Fog मतलब कोहरा. जो आपको विंटर्स में कोहरा होता है ना, उस कोहरे को बोलते हैं हम fog. ओके. तो आज हमने these 2 word families हमने कंप्लीट किया, odd और og. अब हम odd और og का वर्क अपनी बुक में भी करते हैं. चलो. Now we have done just now the word family of odd and og. हमने अभी odd और og का word family समझा है. तब हम इसका वर्क करते हैं on sheet 16. sheet 16 पे हम ये दोनों word families का वर्क करते हैं. So starting from the word family of odd. ये रही odd, odd. ये है ऑड का वर्ड फैमिली. सो लेट्स स्टार्ट ब्लेंडिंग. फर्स्ट लेटर इज
सी, फर्स्ट लेटर है सी, सो सी का साउंड होता है क, क ऑड कॉर्ड, यहाँ पे लिख देंगे कॉर्ड। ओके, कॉर्ड क्या होता है? कॉर्ड एक टाइप की फिश होती है, ठीक है। नेक्स्ट लेटर है जी, जी का साउंड होता है ग, सो ग ऑड गॉड, गॉड मतलब आपको पता है ना, गॉड भगवान। देन एन, एन का साउंड होता है न, न ऑड नॉड, नॉड मतलब सिर ऊपर नीचे हिलाना। अगर आपसे कभी मैम पूछती है आपने होमवर्क किया, तो आप सिर ऊपर नीचे हिला के बोलते हो ना यस मैम किया, तो उसे बोलते हैं नॉड करना, नॉड। देन पी, पी का साउंड होता है प, सो प ऑड पॉड। ओके, देन लास्ट इज आर। अच्छा, पॉड क्या होता है? ये जो आप मटर देख रहे हो, पीस दिख रहे हैं आपको, इनका जो ये बाहर वाला जो ग्रीन वाला पार्ट है उसको हम पॉड बोलते हैं, ठीक है। वैसे ही जो बीन्स होते हैं, बीन्स का भी जो बाहर वाला ग्रीन वाला पार्ट होता है उसको हम पॉड बोलेंगे, ओके। देन नेक्स्ट लेटर इज आर, आर का साउंड होता है र, सो र ऑड रॉड, यहाँ लिख देंगे र ऑड रॉड। रॉड मतलब आपकी कोई भी, जैसे मान लो छड़ी हो गई, डंडा है ना, रॉड वुड का भी हो सकता है, आपके स्टील का भी हो सकता है, ठीक है। चलो, नेक्स्ट वर्ड फैमिली हमने किया था ऑग का। हेयर इज ऑग, ऑग ऑग, ये वाला वर्ड फैमिली हम करते हैं। फर्स्ट लेटर है डी, और डी का साउंड होता है ड, सो ड ऑग डॉग। डॉग आपको पता ही क्या होता है, डॉग इज कुत्ता। देन एफ, द साउंड ऑफ एफ इज फ, सो ऑग फॉग, फॉग मतलब कोहरा, जो विंटर्स में आपको दिखता है ना, कोहरा। देन एच, साउंड ऑफ एच इज ह, ऑग हॉग, हॉग एक पिग होता है, मेल पिग, हॉग एक मेल पिग है। देन जे, ज ऑग जॉग, जॉग मतलब जो जॉगिंग करते हो ना आप, मॉर्निंग में जो जॉगिंग करते हो, दैट इज जॉग। देन एल, द साउंड ऑफ एल इज ल, ल ऑग लॉग, ओके। लॉग क्या हुआ आपका? जो आपकी ट्री होती है उसमें से जो आप वुड कट करते हो, जो वुड कट करके जो निकलता है उसे हम बोलेंगे लॉग, ठीक है, उसे हम बोलेंगे लॉग। चलो, थैंक यू।